हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल CSC ऑल जॉब्स ऑनलाइन में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे बिहार राज्य सब कर्मचारी भर्ती 2023 की इंटर लेवल पे चल रही है दोस्तों। तो आपको मैं बता दूं, जो ये आपको वीडियो बनाई जा रही है वो वीडियो आपके लिए बनाई जा रही है कि जो टाइपिंग और कंप्यूटर टाइपिंग का जो कब होएगा, ज्वाइनिंग के बाद होएगा या ज्वाइनिंग से पहले होएगा। टाइपिंग जो आपसे मांगी गई है, आप जो टाइपिंग आपकी कर दी गई है अनिवार्य सभी में। मैं उन वैकेंसी की बात कर रहा हूँ जो राज्य सब कर्मचारी वाली है। देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आपकी टाइपिंग बाद में होगी या पहले होगी, आपको मैं बताने वाला हूँ दोस्तों। और जो है इसमें सीट भी आपकी जो है, जितना मुझे पता है, जो है सीट भी आपकी बढ़ने वाली है इसमें। तो दोस्तों, जानकारी देने वाले हैं फुल, तो वीडियो में बने रहिए दोस्तों। स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलेगी। और अपने भाई को जो है सपोर्ट दिखाएं ज़्यादा से ज़्यादा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अगर वीडियो आपको अच्छी लगे। ठीक है दोस्तों, वन के सब्सक्राइब करा दीजिए। तो चलते हैं, फिर वो आपको बताते हैं। तो दोस्तों, ये इंटर लेवल की भर्ती आपकी चल रही है, तो इसमें जो है आपकी टाइपिंग वगैरह जो आपकी होएगी वो कब होएगी वो आपको हम बताने वाले हैं। दोस्तों, आपकी 8,000 सीट यहाँ पे बढ़ाने की जो है वो चल रही है तैयारी। 8,000 इसमें आपका जो है वैकेंसी और बढ़ाने की तैयारी चल रही है, तो बढ़ भी आपकी जो है 8,000 ज़्यादा है। यहाँ पे जितनी वैकेंसी आपकी निकाली गई है फिलहाल, उससे जो है 8,000 ज़्यादा और भी आपकी करने वाले हैं ये। ठीक है दोस्तों, 8,000 और बढ़ के आपको इसमें जो है मिलने वाली है जो है वैकेंसी। ठीक है दोस्तों, तो जो ये वैकेंसी टोटल कितनी निकाली गई है वो हम बता देते हैं आपको। 12,199 आपकी पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। बाकी इसमें 8,000 और बढ़ जाएगी, तो आपकी काफ़ी सारी यहाँ पे जो है वैकेंसी यहाँ पे हो जाएगी। 8,000 सीट बढ़ाने की यहाँ पे तैयारी चल रही है और वो हो भी जाएगी। बिना टाइपिंग वाले फॉर्म फॉर्म भरेंगे या नहीं वो भी जो है बताया जाएगा। दोस्तों, बिना टाइपिंग वाले भी फॉर्म भर सकते हैं, बट अभी जो है आपको क्या करना है, टाइपिंग आपको सीखनी है। ठीक है दोस्तों, टाइपिंग आपकी ज़रूरी है। टाइपिंग आप सीखने की तैयारी कर दीजिए अगर आप टाइपिंग नहीं आती है आप पे। ठीक है दोस्तों, मतलब कंप्यूटर चलाना आप पे आना चाहिए थोड़ा बहुत। कहने का मतलब ये है, क्योंकि अब सब चीज़ जो है डिजिटल हो चुकी है, आपको भी पता है इस चीज़ का। ठीक है दोस्तों, तो जो आपकी टाइपिंग वगैरह होएगी वो आपकी होएगी दोस्तों बाद में होएगी। वो आपके पहले एग्जाम वगैरह होएगा, उसके बाद ही होएगी आपकी। ठीक है दोस्तों, आपको घबराने वाली बात नहीं है, बाद में आपकी जो है बाद में होएगी टाइपिंग वगैरह। ठीक है दोस्तों, बाकी इसका जो है न्यू अपडेट जारी हो चुका है। बाकी आप साइड पे जाके इसका देख सकते हैं नोटिफिकेशन, जो नया नोटिस आया है इसका। बाकी जितनी मुझे जानकारी थी मैंने आपको जो है बता दी है। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आ रहे तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। ठीक है दोस्तों, टाइपिंग वगैरह आपकी बाद में होगी जब आपका एग्जाम वगैरह हो जाएगा। तो 800 सीट आपकी बढ़ा दी जाएगी, मतलब 800 जो है 800 वैकेंसी 800 नहीं, 8,000 वैकेंसी, तो सॉरी, 8,000 वैकेंसी आपकी बढ़ा दी गई है इस वैकेंसी में, इंटर लेवल भर्ती में। दोस्तों, लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आ रहे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, वंदे मातरम।